खुशी जी, आप कहाँ पर हैं? मिस खुशी जी, आपका फोन का घंटी बज रहा है। प्लीज खुशी जी, पिक अप द कॉल। खुशी जी, किसी ने आपको अर्जेंट कॉल किया है, प्लीज फोन उठा लीजिए। आपसे कोई अर्जेंट बात करने के लिए बहुत ही देर से कॉल कर रहा है। प्लीज खुशी जी, पिक अप द कॉल। खुशी जी, किसी का प्रॉब्लम समझिए, थोड़ी सी टाइम निकाल के फोन उठा लीजिए। आपका फोन का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है।